अस्सलाम वालेकुम। हेल्थफुल लिविंग जर्नी में खुशामदीद। क्या आपके घुटनों में भी हल्का दर्द रहता है? थोड़ा बहुत चलने फिरने से घुटनों में सोजिश आ जाती है, जोड़ों में दर्द रहने लगती है, या कुर्सी से उठने में आपको कुर्सी का सहारा लेना पड़ता है, सीढ़ियाँ चढ़ने से आपके घुटनों में भी दर्द आ जाती है, या अगर आप थोड़ा बहुत पैदल चल लेते हैं तो आपके जिस्म में थकान महसूस होना शुरू हो जाती है। बहुत से लोग रात को डीप स्लीप तो लेते हैं, लेकिन जब सुबह उठकर पैर ज़मीन पर रखते हैं तो उनके घुटने जिस्म का दबाव ही बर्दाश्त नहीं कर रहे होते। 15 से 20 मिनट लगते हैं उनको रोज़मर्रा की एक्टिविटीज़ करने के काबिल होने के लिए। अगर आपके साथ इस तरह का मसला है तो ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। आज की इस वीडियो में हम आपको घर में मौजूद अक्सर मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल किए जाने वाली सादी सी चीज़, छोटी सी चीज़ दिखने में बज़ाहिर, लेकिन इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा होते हैं, इस्तेमाल करने के साथ एक घरेलू नुस्खा बताएंगे। नाज़रीन, इस नुस्खे को अगर आप रोज़ाना की बुनियाद पे अपनी रूटीन में शामिल कर लेते हैं तो आप यकीन मानिए आपके बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। हम में से बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद अब ये उम्र का तकाजा है, अब हमारे घुटनों में मौजूद कार्टिलेज स्नेबल फ्लूइड कम होना ही होना है, या हमारे घुटनों में गैप कम होना ही होना है, जो हमारी हड्डियां हैं आपस में रगड़ खाएंगी, ऑस्टियोआर्थराइटिस, रोमेटॉइड आर्थराइटिस उम्र के बढ़ने की वजह से होगा सो होगा। हालांकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। नाज़रीन, अगर आप हेल्थफुल लिविंग जर्नी यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया, जल्दी से बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आइंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल की स्क्रीन पर शो हो। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो की जानिब और आपको बताते हैं कि आया ये घरेलू नुस्खा है कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको हम इस्तेमाल करके घरेलू नुस्खा आपको तैयार करने का तरीका बताएंगे। हम में से बहुत लोग ये समझ बैठते हैं अब तो 50-60 साल से ज़्यादा की उम्र हो चुकी है, हड्डियां कमज़ोर होंगी, पट्टे कमज़ोर होंगे, नसें सिकुड़ना शुरू होंगी, अब ये एक उम्र का एक तकाजा है। हालांकि नाज़रीन, बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल्स की कमी की वजह से भी आपके जिस्म में गिरावट शुरू हो जाती है। आप कम उम्री में ही पट्टों की कमज़ोरी, हड्डियों की कमज़ोरी, बोन डेंसिटी, ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार होना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, जिंक, पोटाशियम, इन ज़रूरी विटामिन्स और मिनरल्स की कमी की वजह से भी आपके पट्टे बढ़ती उम्र से पहले ही कमज़ोर हो जाते हैं, नसें सिकुड़ना शुरू हो जाती हैं, खून का बहाव खून की रगों में मुतासिर हो जाता है, जिसकी वजह से डीऑक्सीडेटिव कंप्रेशन पैदा होता है और आपकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। बाज़ औक़ात तो डॉक्टर्स आपको बहुत सारी कंडीशन में आर्टिफिशियल नी जॉइंट रिप्लेसमेंट तक का भी मशवरा दे देते हैं। नाज़रीन, इन तमाम प्रॉब्लम से बचने के लिए आज की जो चीज़ आपको बताने जा रहे हैं, जो सुपर फूड बताने जा रहे हैं, इससे पहले कि आपको ये सुपर फूड बताएं, एक ऐसा हकीकी वाकया, एक ऐसा सच पे मबनी वाकया आपको सुनाना चाहेंगे नाज़रीन, जो कि हमारी एक 70 साला मरीज़ा का था। आप सुनकर हैरान होंगे कि हमारी ये 70 साला मरीज़ा खुद एक ऑर्थोपेडिक डॉक्टर सर्जन थी। नाज़रीन, माजी में ये डॉक्टर का कहना ये था, बल्कि बहुत सारे हज़ारों पेशेंट्स को जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस ग्रेड 4-5 का हो चुका था या रोमेटॉइड आर्थराइटिस इस स्टेज पे पहुंच चुका था कि उनको आर्टिफिशियल नी जॉइंट रिप्लेसमेंट तक भी रिकमेंड करती रही हूँ। नाज़रीन, उन डॉक्टर साहिबा का ये कहना था कि हकीम साहब, आपकी वीडियो देखने से पहले मैं अपने करियर में हज़ारों पेशेंट्स को उन अद्वियात को इस्तेमाल करने का मशवरा दे चुकी हूँ जो कि हमें अंग्रेज़ी कुतब में पढ़ाई गई थी, जो हमें हमारे सब्जेक्ट्स में पढ़ाई गई थी, जो हमें सिखाया गया था। मैं उन्हीं अद्वियात को लोगों को रिकमेंड करती रही हूँ। लेकिन हकीकत तब खुली जब उनकी उम्र रिटायरमेंट तक पहुँची। जब वो 65 साल की उम्र में पहुँची, उन्होंने डॉक्टरेट से रिटायरमेंट ली और घर में रेस्ट करने लगी। आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती उम्र के साथ जब उन डॉक्टर साहबा के बकौल उनके घुटनों में कार्टिलेज घिसना स्टार्ट हुआ, स्नेबल फ्लूइड ड्राई होना शुरू हुआ, वो पहले ये समझ रही थी कि शायद कार्टिलेज जो है दोबारा रीबिल्ड नहीं हो सकता, स्नेबल फ्लूइड रीबिल्ड नहीं हो सकता। लेकिन हमारी वीडियो देखने से पहले डॉक्टर साहबा कहने लगी कि मुझे ये लगा एक लम्हे के लिए कि जैसे अब मेरा कार्टिलेज रीबिल्ड नहीं होगा, बस अब मेरी लाइफ जो है बेड पर
ही मुनहसर हो जाएगी। उनके हस्बैंड जो थे वो भी उनको बहुत मायूसी के साथ हौसला देते थे, उनको जो है आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे उनको मोटिवेट करते थे कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, जो नसीब में लिखा होता है वही होता है। लेकिन अचानक से एक दिन वो डॉक्टर साहबा कहती हैं कि रात को मैं बेड पे लेटी थी, मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैंने सोचा चंद मिनट के लिए लैपटॉप पे वक्त गुजारती हूँ, खुद को जो है ध्यान में लगाती हूँ, शायद कि नींद आ जाए। जब उन्होंने लैपटॉप ओपन किया, यूट्यूब ओपन किया, तो सामने सबसे ऊपर हमारी वीडियो, जो कि आप हेल्थफुल लिविंग जर्नी यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, ये शो हो गई। जैसे ही उन्होंने क्लिक किया, ये सोचते हुए चलें देखते हैं कि हकीम साहब क्या कह रहे हैं, इनकी बातों को सुनते हैं। जैसे ही उन्होंने वीडियो ओपन की, हम ये लफ्ज़ दोहरा रहे थे कि क्या आपके घुटनों में कार्टिलेज घिस चुका है, क्या स्नैबल फ्लूइड ड्राई हो चुका है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका कार्टिलेज दोबारा से रीबिल्ड हो सकता है, स्नैबल फ्लूइड जो है रीग्रो हो सकता है। इन बातों को जब उन डॉक्टर साहिबा ने सुना तो उनके बकौल उनके ज़मीर ने आवाज़ दी कि अभी आखिर नहीं हुई, अभी वो वक्त नहीं आया कि मैं गिव अप करूं, मुझे दोबारा से हिम्मत बांधनी है, मुझे दोबारा से अपने लिए कुछ करना है। लेकिन नाज़रीन यकीन जानिए, डॉक्टर साहबा के बकौल अगले ही लम्हे उनके आंखों में आंसू थे। आंसू इस वजह से थे कि मैं बहुत साल जो है हज़ारों पेशेंट्स को उन अद्वियात को खाने का, इस्तेमाल करने का मशवरा देती रही जिनको एक जो है -% भी खाने का फ़ायदा नहीं था। बहुत सारे पेशेंट्स को मिसगाइड करती रही, उनके लाखों रुपए ज़ाया करवाती रही, आर्टिफिशियल नी जॉइंट रिप्लेसमेंट्स करवाती रही। लेकिन जो इनिशियली बिगनिंग स्टेज पे जो ट्रीटमेंट करना चाहिए था, उसका तो मशवरा ही नहीं दिया। नाज़रीन जैसे ही उन्होंने हमारी वीडियो सुनी, हमने उनको यही घरेलू नुस्खा बताया था उस वीडियो में, और उसके साथ हमने 3 एक्सरसाइजेज बताई थी, जो कि वीडियो के एंड पार्ट में आपको एक्सरसाइजेज के बारे में भी बताया जाएगा। उन डॉक्टर साहिबा का कहना यह था कि मैंने ऐसे ही बस आपकी वीडियो सुनी और नुस्खा इस्तेमाल करना शुरू किया। आप सुनकर हैरान होंगे, शशदर रह जाएंगे। उन डॉक्टर साहिबा का कहना यह था कि हकीम साहब, हमने पहले 1 हफ्ता जो है आपके इस नुस्खे पे अमल किया, कुछ खातर खा वेरी ऑनेस्टली लिटरली कोई फ़ायदा महसूस नहीं हुआ, लेकिन डूबते हुए को तिनके का सहारा। नाज़रीन जैसे एक बंजर ज़मीन है, उसको जब आप पानी देते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन जो है हरी भरी हो जाती है। किसी मुरझाए पौधे को अगर आप पानी देते हैं तो वो पौधा कली फिर फूल बन जाता है। इसी तरह से एक मर्द जो मायूस हो जाता है, एक खातून जो मायूस हो जाती हैं, उनको थोड़ा सा हौसला जो है या थोड़ी सी उनको जो है मोटिवेशन उनके लिए लाइफ चेंजिंग का काम कर सकती है। उन्होंने यही समझा कि हो सकता है ये मेरे लिए मोटिवेशनल हो, मैं अगर इस नुस्खे पे देर तक अमल करूंगी तो मैं तो ऑलरेडी बेड रेस्ट पे हूँ, हो सकता है तब्दीली आ जाए। आप सुन के हैरान होंगे कि अगले दूसरे हफ्ते में जब उन्होंने इस नुस्खे पे अमल किया तो एक दिन अचानक जब उनकी सुबह आंख खुली, जब उनका अलार्म बोला तो वो लेट हो चुकी थी, एक्सरसाइज और वॉक नहीं कर पाई थी। उन्होंने अचानक से सडनली जब अपने बेड से, बिस्तर से पाँव कदम ज़मीन पर उठाए, आप सुन के हैरान होंगे कि वो फ़ौरन से उठकर खड़ी हो गई। जब वो खड़ी हुई तो उनको याद आया कि ये क्या हुआ, मैं तो काफ़ी सालों से पहले उठकर पाँव नीचे लटकाती थी, फिर 15-20 मिनट के लिए बैठती थी, फिर आहिस्ता आहिस्ता घुटने इस पोजीशन में आते थे कि मैं उठकर बैठ सकती थी। लेकिन ये क्या हुआ कि अचानक उठकर मैं खड़ी हो गई। नाज़रीन उनकी आंखों में दोबारा आंसू आए। उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में शुक्र अदा किया और सर बसजूद होकर उन्होंने 2 नवाफिल शुक्राने के पढ़े। नाज़रीन ये एक ऐसी हकीकत थी जिसने हमें भी चौंका कर रख दिया था। उन्होंने अपने हस्बैंड को आवाज़ दी। जैसे ही उनके हस्बैंड आए, वो देखकर हैरान रह चुके थे कि अब मेरी बीवी अचानक से सीधी खड़ी भी हो चुकी थी उठने के फ़ौरन बाद, और सर बसजूद होने के बाद अरसे दराज से कुर्सी पर नमाज पढ़ने वाली खातून अचानक से नीचे अत्तहियात, जिसको हम जलसा कहते हैं, इस पोजीशन में भी बैठ चुकी थी। दोनों टांगों को क्रॉस लेग करके भी बैठ चुकी थी, जैसे कि वो समझ चुकी थी कि अब लाइफ टाइम मैं कुर्सी पर ही नमाज अदा कर सकती हूँ, अब मैं ज़मीन पर बैठकर एक ख्वाब ही हो सकता है, हकीकत में नमाज नहीं पढ़ सकती। नाज़रीन अब दोनों जो है मियाँ बीवी, हस्बैंड एंड वाइफ, उन डॉक्टर साहबा के बकौल रोने लगे। अब सुनकर हैरान होंगे, डॉक्टर साहबा ने कहा कि मैंने स्टीरॉयड इंजेक्शंस भी अपने घुटनों में इंजेक्ट
इंजेक्ट करवा रखे थे, जिसका मुझे फ़ायदे के बजाय उल्टा नुकसान ही हो रहा था। अब नाज़रीन आइए उस नुस्खे की तरफ चलते हैं। इस स्टोरी को सुनाने का मुख्तसर मकसद ये था कि आप लोगों की उम्र भी अगर 60 साल, 75 साल, इवन 80 साल 80s में भी हैं, तो आप इन नुस्खा जात को इस्तेमाल करके, बशर्ते कि अगर आपको कोई क्रोनिक कंडीशन नहीं है, कोई मेडिकल ऐसी कंडीशन नहीं है, कोई बीमारी नहीं है जिसमें आपको इनिशियली जो है स्टीरॉयड अद्वियात का सहारा लेना पड़े। अगर आपको इनिशियली कोई ऐसा प्रॉब्लम है, कॉटलेज घिस चुका है या आपको उम्र की वजह से घुटनों में दर्द रहती है, तब आप इन नुस्खा जात का इस्तेमाल करके अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं। घुटनों में आप जो है बहुत बड़ी तब्दीली ला सकते हैं। अब नाज़रीन जिस नुस्खे की बात करने जा रहे हैं उसमें आपको सेसमे सीड्स, तिल चाहिए होंगे, सफ़ेद तिलों के छोटे छोटे बीज चाहिए होंगे। आप जानते होंगे कि सफ़ेद तिल किसी न किसी अंदाज में घरों में इस्तेमाल किए जाते हैं। दिखने में छोटे छोटे बीज होते हैं जिनको हम इग्नोर कर रहे होते हैं, जिनकी अहमियत और वैल्यू हम समझ ही नहीं पा रहे होते। गोया हमारे नज़दीक तो ये छोटे छोटे बीज हुआ करते हैं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होता। लेकिन नाज़रीन आप सुनकर हैरान होंगे कि कैल्शियम इसमें नॉन हीम आयरन, जो कि एक प्लांट बेस्ड फूड से हासिल किया जाता है, नॉन हीम आयरन जो कि हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है। इसके अलावा इसमें विटामिन डी वाफर मिकदार में हुआ करता है। मैग्नीशियम का तो ये जैसे भंडार है, ये बम है। इसके अलावा इसमें जो है वाफर मिकदार में जिंक भी पाया जाता है। नाज़रीन कैल्शियम क्या काम करता है? सेसमे सीड, सफ़ेद तिलों में मौजूद कैल्शियम आपको बोन डेंसिटी, ऑस्टियोपोरोसिस के अमल से बचाता है। मैग्नीशियम इसी कैल्शियम को विटामिन डी के साथ मिलकर एब्जॉर्ब और जज्ब करने में मदद फराहम करता है। अब नॉन हीम आयरन उस आयरन को कहा जाता है जो कि आपको प्लांट बेस्ड फूड से या वेजिटेबल्स से मिलता है। मतलब ऐसे फूड्स जिनको प्लांट से उगाया जाए, जिनको पौधों और दरख्तों से हासिल किया जाए, जो कुदरती तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से नेचुरली ग्रो करते हैं, इन चीज़ों से हासिल किया जाए, उसको नॉन हीम आयरन कहा जाता है। हीम आयरन की अगर आपको डेफिनेशन बताएं तो जैसे कि मील से आपको मिलता है, गोश्त से मिलता है, मटन से मिलता है, लीन मीट से मिलता है, या फिश से मिल जाता है, या आपको जो है चिकन से मिल जाता है, इनको हीम आयरन कहा जाता है। बनिस्बत हीम आयरन के नॉन हीम आयरन इस कदर ताकतवर तो नहीं होता, लेकिन अलबत्ता जो नॉन वेजिटेरियंस हैं, जो कि वेजिटेरियंस हैं, जो कि सब्जियां खाते हैं, जो कि गोश्त नहीं खाते, जिनको पसंद नहीं होता या एलर्जी होती है, ऐसे लोग जो है इन सीड्स को इस्तेमाल करके भी नॉन हीम आयरन हासिल कर सकते हैं। अब नाज़रीन ये हड्डियों को मजबूत करता है। मैग्नीशियम और विटामिन डी इसी कैल्शियम को हड्डियों में और खून का हिस्सा बनाने में मदद फराहम करता है। पोटाशियम ये आपके पट्ठों को मजबूत बनाने में मदद फराहम करता है। इसके साथ ही साथ आपकी नसों में ऑक्सीजन को प्रोवाइड करने में मदद फराहम करता है। जिंक आपके जिस्म बदन में मौजूद ऐसी तब्दीलियां जैसा कि डीऑक्सीडेटिव कंप्रेशन, बैड बैक्टीरियाज, ऐसे जो है गैर ज़रूरी इलेक्ट्रोलाइट्स, जिसकी वजह से आपके जिस्म में हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर, सिस्टोलिक हो, डीस्टोलिक हो, ये बढ़ रहे होते हैं। या इसके अलावा और बहुत सारी जिस्मानी तब्दीलियां जैसा कि कॉन्स्टिपेशन या मेटाबॉलिक सिंड्रोम, इस तरह के बहुत से मसाइल आपको पेश हो रहे होते हैं, जैसा कि गैसेस बहुत ज़्यादा बन रही होती हैं। इनसे बचाने में जिंक अहम किरदार अदा करता है। ओवरऑल हाइजीन के लिए भी जिंक अहम किरदार अदा करता है। नसों को सिकुड़ने नहीं देता, नसों को चौड़ा और लचीला बनाने में मदद फराहम करता है। अब नाज़रीन ये मैग्नीशियम, आयरन, जिंक, पोटाशियम किस तरह से हम जो है इस सेसमे सीड से हासिल कर सकते हैं? सेसमे सीड्स को इस्तेमाल करने का बहुत ही सादा सा तरीका हुआ करता है। अगर आप सेसमे सीड को रोज़ाना 2 चाय वाले चम्मच जो है पाउडर बना लें, इसको किसी ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लें, और सुबह निहार अर्ली मॉर्निंग खाली पेट जब आपको 12 से 14 घंटे की फास्टिंग हो चुकी हो, आप एम्प्टी स्टोमक हो, उस वक्त आप नीम गर्म पानी या नीम गर्म गुनगुने कहवे के साथ इस्तेमाल करेंगे तो ये चारों के चारों विटामिन और मिनरल्स वाफर मिकदार में आपको मिल सकते हैं। इसके अलावा सेसमे सीड तिल के बीज के पाउडर को इस्तेमाल करने का दूसरा तरीका, बहुत सारे मर्दों ख़वातीन को तिल के बीज का पाउडर जो है इस्तेमाल करने में कराहत महसूस होती है या थोड़ा सा एलर्जी महसूस करते हैं। ऐसे लोग 1 कप नीम गर्म दूध या 1 गिलास नीम गर्म गुनगुना दूध लेकर इसमें 1 चाय वाला चम्मच तिल के बीज का डाल के इसको मिक्स करके सुबह निहार अर्ली मॉर्निंग एम्प्टी स्टोमक पी सकते हैं। ऐसा करने से दूध में मौजूद आयरन, कैल्शियम, विटामिन डी भी जो है सेसमे सीड
तिल के बीज में आयरन और विटामिन डी और कैल्शियम के साथ मिलकर इसकी ताकत को दुगना कर देगा। मतलब आपकी बोन डेंसिटी, ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डियों का भुरभुरापन, घुटनों की दर्द, कार्टिलेज का घिस जाना, स्नेबल फ्लूइड का ड्राई हो जाना, इनको तेजी से रीग्रो रीबिल्ड करेगा। आपके बदन को, जिस्म को स्ट्रेंथन करने में जो है मदद फराहम करेगा। अब नाज़रीन, इसके अलावा तीसरा तरीका, बादाम के बारे में आपने सुन रखा होगा कि बादाम में वाफर मिकदार में विटामिन ई, विटामिन ए, जिंक, कॉपर, पोटाशियम, आयरन पाया जाता है। अगर बादाम को रोज़ाना की बुनियाद पे सेसमे सीड, तिल के बीज के पाउडर के साथ मिलाकर इस्तेमाल कर लिया जाए तो आप सुनकर हैरान होंगे कि आपको विटामिन ई की मौजूदगी की वजह से, जो कि बादाम में वाफर मिकदार में होता है, स्किन टाइटनिंग होगी। आपकी स्किन अगर झुर्रियों का शिकार हो चुकी है, बुढ़ापे की वजह से, बुढ़ापा चेहरे से ही आया होता है, आप कम उम्री में ही बूढ़े बूढ़े लगते हैं, आपकी जिल्द ढिलक चुकी है, मांस नरम हो चुका है, तो स्किन टाइटनिंग के लिए महंगी महंगी कॉस्मेटिक्स यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप बादाम को तिल के साथ मिलाकर इस्तेमाल करके आप स्किन को टाइट कर सकते हैं। स्किन ग्लोइंग के लिए भी ये बहुत ज़्यादा मुफीद माना जाता है। अब नाज़रीन, बादाम को किस तरह से इस्तेमाल करना है? बादाम को बहुत सारे लोग छिलके समेत इस्तेमाल करते हैं। हालांकि बादाम को छिलके समेत इस्तेमाल करने से इसमें मौजूद टैनिन जो है आपको साइड इफ़ेक्ट भी दे सकता है, क्योंकि नाज़रीन टैनिन बाज़ औक़ात आपको कॉन्स्टिपेशन का भी बायस बनता है। आपको कॉन्स्टिपेशन डी, कॉन्स्टिपेशन सी, डायरिया जैसी कॉन्स्टिपेशन, दायमी कब्ज़ जैसे मसाइल भी पैदा कर सकता है। अपजफारा और गैसेस वगैरह भी पेट में बनाने का बायस बन सकता है। बादाम को हमेशा 7 अदद से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आप जिम में एक्सरसाइज करते हैं, अगर आप एथलीट्स हैं, स्पोर्ट्समैन हैं, फिर आप 15 बादाम तक इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे ऊपर नहीं जाएंगे, क्योंकि 60 साल की उम्र के बाद नो डाउट आपको प्रोटीन चाहिए होती है। बादाम में प्रोटीन भी हुआ करती है, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा। अगर आपकी दिन भर कुर्सी पर बैठकर एक्टिविटीज़ करने वाली हैं, आप एक्सरसाइज नहीं करते, वॉक नहीं करते, जो फिज़िकल एक्टिविटीज़ नहीं है, फिर ज़रूरत से ज़्यादा प्रोटीन आपके बदन में क्रेटिनिन बढ़ाने, EGFR कम करने, लो करने में मदद देगा, जिससे कि आपको यूरेनिया, बहुत सारे जो है आपको बीमारियां जैसे कि CKD जैसे इश्यूज़ भी बन सकते हैं, डायबिटीज़ का मसला भी बन सकता है। इसलिए हर चीज़ में एतदाल का मशवरा आयुर्वेदा, तिब्बे यूनानी, तिब्बे नबवी और हमारा दीन भी देता है। एतदाल ही एक ऐसी चीज़ है जिससे आप अपने बदन को स्ट्रेंथन कर सकते हैं, अपनी सेहत को लंबे अरसे तक बरकरार रख सकते हैं। किसी भी चीज़ की ज़्यादती या ज़रूरत से ज़्यादा कमी नुकसानदेह होती है। अब नाज़रीन, 7 अदद बादाम लीजिए, रात को पानी में भिगो दीजिए, सुबह उठिए, इनके छिलके उतारिए, छिलके उतार के इनको 1 चाय वाले चम्मच सेसमे सीड, तिल के, सफ़ेद तिल के पाउडर के साथ मिलाकर आप खा लीजिए। ऊपर से नीम गुनगुना पानी, नीम गरम गुनगुना कहवा पी लीजिए। ऐसा करने से आपको बहुत सारे विटामिन और मिनरल्स यकजा मिल जाएंगे। अब आखिर पे बात करते हैं कि आपको इस सुपर फूड को 3 अलग अलग नुस्खा जात के तौर पे इस्तेमाल करने के साथ और कौन कौन सी डेली एक्टिविटीज़ करनी चाहिए, किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। नाज़रीन, रोज़ाना की बुनियाद पे अगर तो आपकी उम्र 40 साल से ज़्यादा है तो आप कम से कम 25 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा 45 मिनट, पौना घंटा वॉक और एक्सरसाइज को ज़रूर दिया कीजिए। चाहे आप घर में ही हल्की फुल्की एक्सटेंशन, फ्लेक्शन, मोबिलिटी एक्सरसाइजेज ही क्यों ना करें। एक्सरसाइजेज की अहमियत अगर आप उन डॉक्टर साहबा से पूछें जिनका हमने जिक्र आपके साथ अभी वीडियो को शुरू करने के दरमियान किया, हमने आपके सामने एक ऐसा सच रखा है जिसकी तरह की बेशुमार कहानियां हैं। क्योंकि वीडियो में इतना टाइम नहीं होता, इसलिए एक ही स्टोरी आपके सामने रखी है। नाज़रीन, पूरी दुनिया से मर्दो ख़वातीन, हमारी माएँ बहनें बेटियां, हमारे भाई दोस्त बुज़ुर्ग रोज़ाना फ़ोन करके हमें बहुत सारी बातें सुनाते हैं कि आपकी वीडियो देखी, हमारी ज़िंदगी बदल के रह गई। इसी तरह से नाज़रीन, अगर आपकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है तो आप कम से कम 15 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा 25 मिनट वॉक और एक्सरसाइज को ज़रूर दिया कीजिए, चाहे आप घर के बेड पर बैठकर ही एक्सरसाइजेज क्यों ना करें। अब नाज़रीन, जानते हैं कि वो 3 एक्सरसाइजेज कौन कौन सी हैं। याद रखिएगा, रोज़ाना अगर आपकी उम्र 60 साल से ज़्यादा की है, अब बहुत ज़्यादा घुटनों की दर्द में मुब्तला हैं, रात को डीप स्लीप नहीं आती, अगर आ भी जाए तो सुबह मॉर्निंग बॉडी स्टिफनेस हो जाती है, जॉइंट्स में अकड़न जकड़न हो जाती है, हल्की सोजिश हो जाती है, सबसे पहले आप बेड पर बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में बैठ जाएंगे। अब आप 1 बाय 1 अपनी टांग को ऊपर की जानिब लिफ्ट अप करेंगे, टांगों को बिल्कुल सीधा करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता नीचे लेके आएंगे,
फिर आप ऊपर उठाएंगे। इसी अमल को आप 10 बार दोहराएंगे, फिर 10 बार आप दूसरी टांग में दोहराएंगे। ये ऐसी एक्सरसाइज होती है जिससे ग्लूट मसल, आपके हिप फ्लेक्सर मसल, आपके अबडक्टर्स एडक्टर्स मसल्स भी मजबूत हो जाते हैं। दूसरी एक्सरसाइज में अब बेड की टो को पकड़कर मीडियम स्क्वाट करेंगे। याद रहे कि हम डीप स्क्वाट करने का मशवरा नहीं दे रहे हैं, बल्कि इतना आपने झुकना है जितना आपको घुटनों में दर्द महसूस ना हो, सोजिश महसूस ना हो, आप बिल्कुल आसानी के साथ झुक सकें। अब 2 सेकंड, 3 सेकंड, इवन 5 सेकंड अगर आप झुक रहे हैं या झुक रही हैं तो आसानी से झुककर आप खड़े हो जाइए। इसी अमल को आप जितनी आसानी से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, 5 बार 10 बार आप इसको रिपीट कीजिए। आहिस्ता आहिस्ता इसके रेपिटेशन में इजाफा करते रहें। नाज़रीन, तीसरी एक्सरसाइज में भी आप आसानी से बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में बैठ जाएंगे। दोनों हाथ पीछे की जानिब रखेंगे, कमर को बिल्कुल सीधा करेंगे। अब आप अपने पाँव की हील के नीचे कुछ किसी भी चीज़ की, चादर की या किसी कपड़े की रोल बना के, रोलर सा बना के आप नीचे रखेंगे। अब आप घुटने की जो चपनी है, जिसको हम पटेला कहते हैं, जिसको नी कैप कहा जाता है, इसको हम बेड की टो की तरफ नीचे को प्रेस करेंगे, इसको ऊपर की जानिब स्क्वीज़ करेंगे। अब यहाँ पे हम 5 सेकंड के लिए होल्ड करेंगे। इस अमल को हम जितना ज़्यादा करेंगे उतना ही ज़्यादा बेहतर है। हमारी रिकमेंडेशन के मुताबिक 15 से 20 बार आप स्टार्टिंग में करें, फिर आहिस्ता आहिस्ता 30 से 50 बार आप इसको रिपीट करें। नाज़रीन, यही 3 एक्सरसाइजेस थी उन डॉक्टर साहिबा के मुताबिक। जब उन्होंने 1 महीना इन एक्सरसाइजेस को किया, आप यकीन जानिए कि उनके बकौल वो चंद महीनों बाद अपनी बेटी को मिलने के लिए इस्लामाबाद के एक फ्लैट में गई, क्योंकि उनकी बेटी एक फ्लैट में रहती थी, एक सरकारी जॉब करती थी। जैसे ही वो फ्लैट में पहुंची तो लाइट ऑफ थी। वो फ्लैट की सीढ़ियों से चढ़ते हुए अपनी बेटी के फ्लैट तक गई। जैसे ही दरवाज़ा ओपन हुआ तो वो अपनी बेटी के सामने रोने लगी। नाज़रीन, इस कदर रोई कि उनकी बेटी ने पूछा कि गोया शायद इनके साथ कोई मिसहैप हो गया हो, कोई इंसिडेंस हो गया हो, कोई जो है ऐसा पिक पॉकेटर आ गया हो जिसने कि इनका बैग जो है वो स्नैचिंग कर लिया हो। लेकिन वो जब सुना उसकी बेटी ने कि मेरी माँ कह रही है कि मैं तो सीढ़ियाँ चढ़ के आई हूँ और इतने सालों बाद मेरी ये ख्वाहिश पूरी हुई, मैं तो ये समझ रही थी कि अब मैं सीढ़ियाँ ज़िंदगी भर नहीं चढ़ पाऊँगी। जब उनकी बेटी ने सुना कि आपने एक इलाज क्या किया है, तो उनकी बेटी भी सुनकर हैरान हुई कि सिर्फ थोड़ा सा लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन किया, डाइट प्लान मॉडिफिकेशन किया और सिर्फ 3 एक्सरसाइजेस को लाइफ में शामिल किया, किसी भी तरह की स्टीरॉयड मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं किया, तो उसकी बेटी भी बहुत ज़्यादा हैरान हुई। नाज़रीन, आज की ये वीडियो बनाने का ये मकसद था कि अगर आपको किसी भी तरह की कोई मेडिकल कंडीशन नहीं है तो आप कुदरत के कानून के जितनी जल्दी नज़दीक आ जाएंगे, आपकी बीमारियां उतनी ही तेज़ी से दूर होती ही चली जाएंगी। वरना जो आप लाइफ टाइम जो है अद्वियात, डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स के चक्कर काट काट के थक जाएंगे। आपको फाइनेंशियली क्राइसिस का भी सामना करना पड़ेगा, लेकिन आपकी बीमारियां जूं की तूं रहेंगी और आपके बहुत सारे ऐसे मसाइल जो कि सिर्फ इन चीज़ों को इस्तेमाल करके हल हो सकते थे, अब वो सर्जरी तक की भी नौबत तक पहुंच सकते हैं। नाज़रीन, इसके साथ अगर आप ड्रग्स लेते हैं या आप जो है कोई ऐसी अशिया जैसे कि चाय बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, कैफ़ीन बहुत ज़्यादा लेते हैं, इन चीज़ों से परहेज़ करें। सिगरेट नोशी से परहेज़ करें, शराब नोशी से परहेज़ करें, पान सिगरेट छालिया से परहेज़ करें। बहुत ज़्यादा ऐसी फूड जिसमें कि हाई कार्ब्स होते हैं, नशास्ता होता है, इन चीज़ों से परहेज़ करें। पिज़्ज़ा, बर्गर, शवारमा, जंक फूड से परहेज़ करें। आप यकीन मानिए, रात को जल्द सोना, सुबह जल्दी उठना, पानी की कमी ना होने देना, ऑक्सीजन प्रॉपर लेना, ये तमाम ऐसी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस हैं जिनको करने से आपके बदन में मजबूती आती है, पट्ठे स्ट्रेंथन रहते हैं, जो नसें हैं ये चौड़ी रहती हैं, ऑक्सीजन कम नहीं होती और आप बढ़ती उम्र में भी जवान दिखाई देते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव साबित हुई होगी। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव, हेल्थफुल और हेल्पफुल वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हेल्थफुल लिविंग जर्नी यूट्यूब चैनल को बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आइंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल की स्क्रीन पर शो हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।